क्या आपको पता है 15 अक्टूबर को एक मशहूर अरबपति बिजनेसमैन को उनके ही घर के बाहर कुछ आवारा कुत्तों ने अटैक कर दिया। कुत्तों से बचने के लिए वे दौड़े पर पैर फिसल जाने से गिर पड़े और उनके सिर में चोट लग गई। उन्हें तुरंत पास के अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां पता चला कि उन्हें ब्रेन हेमरेज हो गया है। अच्छे से अच्छे डॉक्टरों ने उनकी सर्जरी की, पर 7 दिन तक वेंटिलेटर पर रहने के बाद अंतिम में 22 अक्टूबर को उनका निधन हो गया। ये 49 वर्षीय बिजनेसमैन अहमदाबाद के रहने वाले थे और वाघ बकरी चाय कंपनी के मालिक पराग देसाई थे। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे।